अरे बाप रे, मर गया, कोई बचाओ। अरे यहाँ पर तो एक टॉमी के ऊपर गाड़ी गिरा है। टॉमी बेटा तुम्हारा कुछ हुआ तो नहीं? मुझे कुछ नहीं हुआ, थैंक यू आंटी। टॉमी बेटा टेंशन मत लो, तुम आप बिल्कुल सुरक्षित हो। मैं जा रहा हूँ, आपका ख्याल रखना। कौन है मुझे कंधों में मारा? अरे चोरों ने मेरा पास लेकर चला गया, कोई मदद करो मुझे। चोर ने तो आंटी का पास उठाकर भाग रहा है। ए शैतान, लड़का आंटी का पास लौटा दे, नहीं तो मैं तुझे मार डालूंगा। बदमाश कहीं का, भाग जा यहाँ से। ये लो आंटी आपका पास। थैंक यू टॉमी बेटा। प्यारी सी टॉमी के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में ये वाला इमोजी भेज देना।